क्या आपको भी अपनी वीडियो वायरल करने के लिए कुछ ऐसे साउंड इफ़ेक्ट चाहिए? Wait a minute. अबे साले। ये सारे साउंड इफ़ेक्ट आपको मिलेंगे कहाँ से, वो भी फ्री में? वो मैं आपको क्यों बताऊँ? अरे रुको रुको, मैं तो मज़ाक कर रही थी। ज़्यादा दिमाग मत लगा और सीधा ये वाली वेबसाइट ओपन करो। यहाँ मिलेंगे आपको इतने सारे साउंड इफ़ेक्ट कि आप कंफ्यूज हो जाओगे कि कौन सा यूज़ करना है और कौन सा नहीं। तुम कौन सी वेबसाइट यूज़ करते हो कमेंट में बताओ। आज के लिए इतना ही। स्टे हैप्पी, स्टे ट्यून, बाय बाय। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब।